अस्सलाम वालेकुम। घर की शकरकंदी उगाने का अपना ही मज़ा है और इसका टेस्ट अपना ही होता है। मैंने सोचा कि आज अपनी शकरकंदी को हार्वेस्ट करेंगे, तो आपके साथ एक वीडियो छोटी सी शेयर की जाए। ये देखें, ये मेरे पास एक टब था पुराना, इसमें मैंने मिट्टी डालकर तो शकरकंदी की बेल लगाई थी। ये बेल है शकरकंदी की, तो काफ़ी टाइम से लगी हुई थी। मेरी अचानक ही नज़र पड़ी इसके ऊपर, तो मैंने जब इसको थोड़ा सा मिट्टी से निकाला तो पता लगा कि इसके अंदर तो काफ़ी ज़्यादा शकरकंदी बन चुकी है। लिहाजा मैंने सोचा कि इसको निकाल कर देखते हैं कि कैसी है घर की शकरकंदी। ये जैपनीज़ स्वीट पोटैटो की एक वैरायटी है। इट मीन्स कि शकरकंदी की एक वैरायटी है जो कि जैपनीज़ में बहुत फेमस है। ये पाकिस्तान की लोकल शकरकंदी नहीं है। और जो पाकिस्तान की शकरकंदी होती है उसका कलर जो सा लीव्स का होता है वो ग्रीन होता है और वो पत्ते भी थोड़े बड़े होते हैं। ये पर्पल कलर के पत्ते हैं और इसकी शकरकंदी का कलर भी जो सा है पर्पलिश ही है। लेट्स सी, देखते हैं क्या बनता है इसका। सो ये हमने शकरकंदी हार्वेस्ट की है माशाल्लाह। घर की ऑर्गेनिक है। ये 3 निकले हैं और ये 3 भी बहुत हैं। प्योर ऑर्गेनिक और हेल्थी चीज़ें आप घर में उगा सकते हैं। नेक्स्ट टाइम मैं इसको ज़रा थोड़ी बड़ी स्पेस दूंगा और कोशिश करूंगा कि ज़्यादा से ज़्यादा ये लगे। अभी भी इसमें मिट्टी में होगी, लेकिन काफ़ी ज़्यादा मुझे वो फिर सारी मिट्टी को निकालना पड़ेगा देन, क्योंकि ये देखें काफ़ी फैली हुई है। यहाँ पर लगी हुई थी मेन, और ये वहाँ पर जाते जाते वहाँ पर चले गई इसकी एक शाख, और ये शाख इसकी काफ़ी मोटी हो गई थी। तो मुझे लगा कि शायद ये शाख ही जो सा है शकरकंदी बनती होगी, बट इसके नीचे से एक रूट निकली। वो रूट जो सा स्वेल होने लग गई थी। ये मज़ीद ये भी देखें ना, इसकी साइड ब्रांचेस ये भी काफ़ी ज़्यादा मोटी हुई हैं। तो यही आई थिंक शकरकंदी बनती है। पहला एक्सपीरियंस था, आपके साथ शेयर किया। इस तरह की अच्छी अच्छी मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, पीटीएफ गार्डन, और हमें इसी तरह सपोर्ट करते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।